बंधुगण थंडा काश भली समस्या को दूर करने आम अनेक प्रकार मेडिसिन सेवन करें। कफ तो छाड़ी जाए किंतु थंडा आम शरीर छाड़ी न थाए। जेकोसी प्रकार मेडिसिन आप प्रयोग करंतु थंडा आपणकर शरीर में सबु बेले रही थाए। यह समस्या दूर करने आम अनेक प्रकार औषधर सेवन करें जहाँ आम शरीर क्षतिकारक होता है। मेडिसिन आपण शरीर को बहुत प्रकार साइड इफेक्ट पकाई थाए। थंडा बा काश बा कफ भली समस्या को दूर करने आज मैं आपणक एक प्राकृतिक घरेई उपचार नहीं आसी। विश्वास करंतु यह बहुत चमत्कारी अटे। यार निहाती आपण सेवन करंतु देखिबे आपणकर थंडा एवं कफ भली समस्या सबुदिन पई दूर होई जिवो। केबे भी आपणक थंडा एवं काश हेबो नाही किमा आपणकर कफ केबे भी जमिबो नाही। यह बहु परिचित अटे। बहु पुरातन कालरू लोकमाने यार प्रयोग थंडा एवं कफ भली समस्या को दूर करने करि आसुछंती। यह बनाइबा बहुत सहज अटे। यह आपणकर रोषेई घर मिलुथिबा सामग्री यह बहुत सहजरे प्रस्तुत होई परिबो। यहाको आपण निहाती बनांतु एवं आपणकर थंडा एवं कफ भली समस्या को दूर करने यार निहाती प्रयोग करंतु। तेबे चलंतु जानिबा आपण यहाको केमिति बनाइबे एवं आपण यार सेवन केमिति करिवे। सेतिपई वीडियो को शेष पर्यंत निश्चय देखंतु। ताहा परिवार ए वीडियो को गोटे लाइक करंतु एवं आम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे आसुथिबा बेल आइकन को मध्य प्रेस करंतु। एथिपई आपनको प्रथम सामग्रीर आवश्यकता पड़िबा ताहा अटे रसुण। रसुण आपणकर थंडा एवं कफ भली समस्या को दूर करने केते अधिक लाभदायक यह तो आपण समस्ते जानिथिबे। यह बहुत गरम होइथाए आम शरीर पाई। आज ये उपचार बनाइबा पाई आपनको प्रथम सामग्रीर आवश्यकता पड़िबा गोटे रसुण। एबे आपण एही रसुण पाखुड़ार समस्त चोपा को काढ़ी दियंतु। एबे आमे एहाकू भल भाबरे भाजी नेबा। प्रथमे आपण एक प्यान नियंतु एवं एथिरे छड़े रखिथिबा रसुण पाखुड़ा गुडी को पकई दियंतु। आपण एही रसुण पाखुड़ा गुडी को सेते पर्यंत भाजंतु जेते पर्यंत एहा संपूर्ण भाबे कला न पड़ी जिवो। संपूर्ण भाबे कला पड़िबा पर्यंत आपण एहाकू भाजंतु। देखंतु आम रसुण गुडी को भल भाबरे भाजी होई गला एवं कला पड़ी गला। एबे आपण एहाकू एक पात्र को काढ़ी दियंतु। एबे आमे एहाकू ठंडा हेबा पई छाड़ी देबा। एबे आमे एहार गुंड बनेई देबा। एहार एक फाइन पाउडर प्रस्तुत करंतु। देखंतु यह फाइन पाउडर रे प्रस्तुत होई गला। एबे एथिपई आपणकू द्वितीय सामग्रीर आवश्यकता पड़िबा ताहा अटे 50 ग्राम महू। महू आपणको बहुत सहजरे मिल जिवो। सर्वदा आपण प्राकृतिक महूर प्रयोग करंतु। ठंडा एवं कफ भली समस्या पाई महू मध्य बहुत अधिक लाभदायक होइथाए। महू मध्य आम शरीर पाई बहुत अधिक गरम होइथाए। यह आपणकर ठंडा एवं कफ भली समस्या को दूर करने बहुत लाभदायक होइथाए। आपण हे गुंडरे 50 ग्राम महू को संपूर्ण मिसई दियंतु। एबे आपण एहाकू भल भाबरे मिक्स करि दियंतु। एबे जानिबा आपण ठंडा एवं कफ भली समस्या को दूर करने यार प्रयोग केमिति करिवे। बड़ व्यक्ति माने यार जदि सेवन करंती तेबे एतिकी मात्रा रे सेमाने सेवन करि परिबे। जदि छोट पिला माने यार सेवन करंती तेबे आपण केवल याहाकू एमिति आंगुली टिपर नियंतु एवं पिलांकु चटई दियंतु। 6 वर्षर अधिक शिशु मानंकु आपण एहिपरि भाबे याहाकू खुआई परिबे। यह आपणकर ठंडा एवं कफ भली समस्या को दूर करने बहुत चमत्कारी एवं पुरातन प्राकृतिक उपाय अटे। यार थरे आपण निहाती प्रयोग करंतु। याहाकू आपण चाहिए स्टोर करि रखि परिबे। कोनोसी भी काच बोतल रे आपण याहाकू स्टोर करि रखि परिबे। विश्वास करंतु यह आपणकर ठंडा एवं कफ भली समस्या को दूर करने बहुत चमत्कारी घरेई उपचार अटे। आपण निहाती थरे यार प्रयोग करि देखंतु। तेबे आपनको एही भिडियोटी किपरि लागिला आमको निश्चय कमेंट करि जणांतु एवं भिडियो को गोटे लाइक करंतु। धन्यवाद।